हेलो फ्रेंड्स, संपूर्ण स्वाद की रसोई में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए हर्बल चाय की रेसिपी लेके आई हूँ। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए आधे इंच अदरक का टुकड़ा, थोड़ी सी दालचीनी, थोड़ा सा गुड़, 1 या 2 तेज़पत्ता, थोड़ी सी तुलसी की पत्ती, 2 या 3 छोटी इलायची, 2 या 3 लौंग, 2 बड़ी इलायची। तो पैन में हमने 2 कप पानी ले लिया है। हमें 2 कप ही चाय बनानी है, इसलिए हमने 2 कप पानी लिया है। अब इन सारे मसालों को हम हल्का सा कूट लेंगे। हमें ज़्यादा कूटने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा ही क्रश करना है इसे, ताकि इसका फ्लेवर निखर के आए। हमने इनको कूट लिया है, इसलिए गर्म हुए पानी में हम इसे मिला देंगे। हम चाय बना रहे हैं तो इसमें थोड़ी सी चाय पत्ती तो होनी ही चाहिए, इसलिए हम इसमें आधी चम्मच चाय पत्ती भी डाल देंगे। ये चाय हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है, तो जब भी हमारे गले में खराश हो या हमें सर्दी जुकाम हो, तब हम इसे बना के पी सकते हैं। इससे तुरंत ही आराम मिल जाता है। तो 5 मिनट तक हम इसे उबलने देंगे। अब हमारी चाय रेडी हो चुकी है, तो हम इसे छान लेंगे। तो हमने गैस को बंद कर लिया है और अब हम चाय को छान लेते हैं। तो 2 लोगों के लिए चाय हमारी रेडी है। ये चाय बहुत ही हेल्दी होती है और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो जब भी आपका मन चाहे इसे बनाइए और पीजिए। और आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।